تیبیان ترشول براڈکاسٹنگ نیٹورک کی یہ شام کے پیغام ہے دوستو، ہر ایک کی خدمت میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نمسکار، رام رام، خود امیداخ۔ آج کی تازہ خبریں پھر ایک بار آپ کے سامنے ہم رکھنے والے ہیں، دغ بلد سورینام سے ہم آپ کے لیے نکالیں گے۔ آج ہے 20 سپتمبر 2015، اور ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ نئی دلان دن ہاک میں ریڈیو سنگم کے ذریعے بھی لوگ یہ نیوز سنتے ہیں۔ اور آج کے کورس کیا ہے ذرا ہم بتا دیں، بہت اہم ہے جنتا کے واسطے، لوگ جاننا چاہتے ہیں۔ استراد کورس ڈالر کے واسطے اخ دیر تک ہے، اور ایرو کے لیے نیک دیر تک ہے، تو آپ محسوس کریں کہ آہستہ آہستہ کچھ نیچے جا رہا ہے۔ ڈپ فریس دا ڈپ زی ہافن اینڈ برخ اوفر کوارنٹائن، یعنی کہ جو وعدہ کیا گیا تھا اس کے سلسلے میں لوگ یہاں پر بتا رہے ہیں۔ اور گزرے ہوئے رخیرنگ بہت سے ایسی نئی پول یعنی کہ برخ کی لوگوں کو تیار کی، بہت سے ایسی جگہ پر، ذرا سے ایک دو نام ہم آپ کو بتا دیں، سارون برخ، کارولینا برخ جو ہے پکنگ سارون، وہاں پر بھی برخ کی بنائی گئی ہے۔ سورینام گزرے ہوئے رخیر پریود میں بہت سی ایسی باتوں پر جو وعدہ کیا گیا تھا، یعنی کہ جنتا کو جو وعدہ دیا گیا تھا صرف وعدہ ہی رہ گیا ہے، اور اس میں کچھ تبدیلیاں نہیں آئیں، یعنی حقیقت میں کبھی نہیں بدلا گیا ہے۔ اور اس طرح سے آپ کو بتائی جاتی ہے کہ بہت سے ایسے وعدائیں، ایک یہ بھی ہے کہ ایک پروجیکٹ زبردست اس طرح سے تیار ہوتا کہ سورینام اور گیانا کی طرف ایک زبردست برخ کی تیار ہوتا، کوارنٹائن ریفیر پر یعنی کوارنٹائن ندی پر ایک ایسی برخ کی یعنی کہ پول بنائی جاتی، یعنی کہ سورینام اور گیانا کو نزدیک لانے کے لیے گیا سورینام کی طرف سے گیانا کی طرف یہ برخ کی جاتا، جہاں پر کرائبس خبیت کے لیے اور بہتر ہوتا، اور ہمارا جو دیس ہے لوگ یہ ارادہ کیے تھے ترانسیتو لانت، یعنی کہ ایک ترانسیتو دیس جہاں سے لوگ یہاں سے گزرتے ہوئے اپنا کاروبار کر سکتے تھے، اس کو اس طرح سے بنانے کے لیے۔ اور اس لیے کہ سورینام جس جہاں پر ہے اس جگہ پر بہت اچھا ہے یہ کام کے لیے، لیکن اتنا وعدائیں کے باوجود 2014 میں تو کیا گیا ہے، اب 2016 میں ہم لوگ آگے ہیں، کچھ نظر نہیں آتا ہے۔ جس طرح سے یہ سپور لائن سپور باندھ سے اتر گیا ہے، اسی طرح سے یہ تمام وعدائیں جو ہے وہ بھی تمام کی تمام سبھی سپور باندھ سے نکل گیا ہے، اس لیے کچھ نظر کہیں نہیں آتا ہے۔ یہی تو ان لوگوں کا کام ہے، یہ رکھیرنگ جو بیٹھا ہے، جب سے بیٹھا ہے وعدہ میں استاد ہے، کوئی نہیں پائے گا دنیا میں، وعدہ میں ان لوگوں کو کوئی نہیں پائے گا۔ اور یہ وعدہ کرتے ہیں نہیں نبھا پاتے ہیں، اور نہیں نبھاتے ہیں تو کون کیا کر پائے گا، ہے نا؟ تو یہی سبب ہے کہ یہ لوگ بس وعدہ کرتے رہتے ہیں۔ آگے چل کر آپ کو یہ بات بتائی جاتی ہے، بنکیرس فرین کنگ ویل خزون کلیمات فور اکنومس خروئی، کہ تمام کے تمام بنکیرس فرین کنگ جتنے بنک والے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ اکنومی پھر اسی طرح سے جس طرح سے سرکشا تھا، اور سرکشا کے علاوہ جس طرح سے خزونت تھا، یعنی کہ صحت اچھا تھا، اچھی صحت اس کا بنانے کے لیے۔ اور یہ اسی سلسلے میں بہت سی ایسی کام اس پر کی جاتی ہے، اور یہ بنکیز فرین کنگ بھی چاہتا ہے۔ ہتریفن دار بیس اوم خزون کلیمات کریئرن فار اکنومس کروئی، میں نے آپ سے بتائیں درخیئرنگ ہاؤ دیس وے پریشن تاسس او فور دا کونتورن فن پروجیکٹن دیمتن لیجن تو ہیسٹائل اینڈ خروئی فن اکنومی، یعنی کہ بہت سے پروجیکٹن کے سلسلے میں بات چیت کی جائے گی، جو یہ سبب ہونا چاہیے، یہ پروجیکٹن وہ سبب ہونا چاہیے کہ جہاں پر ہم لوگوں کا اکنومی پھر اسی طرح سے بنائی جاتی، یعنی کہ اکنومی میں تبدیلیاں لائے جائے، یعنی کہ انتی لائے جائے۔ تو بانکیر والے جتنا ہیں یہ بھی چاہتے ہیں دا پروجیکٹن متن دا اکنومی فردر آف ہنگ ہیلپ میں برنگ اینڈ پسن ان اسٹیبلیٹائٹ اینڈ ہیئر اسٹائل پروگرام، جو ہیئر اسٹائل پلان اور کیا کہتے ہیں اسٹیبلیٹائز پلان جو تیار کی گئی ہے، تو اس میں ہونا ضروری ہے۔ لیکن بات یہ بھی ہو جاتا ہے کہ بہت سے لوگوں کو، بہت سے ایسی فرینکنگ اور خانی ساسس کو بلائی گئی ہے، اور بھیا بندا یہ بات بتا رہا ہے، بندا کریک دا زیل آف دا اندرک آس بے کونسل تاسس روم ڈون فیپ، آپ جانتے ہیں فیپ کی سمسیا جو تھا، تو وہی ان کا خیالات جس طرح سے بات چیت ہو رہا ہے ان پروجیکٹن کے سلسلے میں، تو ان کا خیالات بھی اسی طرف پھر جا رہا ہے جس طرح سے فیپ کی سمسیا ہوا تھا۔ 13 سپتمبر کو پریشن تاسی بدرس اور خانی ساسی اور فک بوے کنگ کو ہوا ہے، یعنی کہ یہ پروجیکٹن جو ہے ایت فور کرنے کے لیے، اور ان لوگوں کو یہ رخیرنگ ہوتا سنس 13 سپتمبر پریشن تاسیس، یعنی کہ پریشن تاسی لوگوں کو بلا کر سمجھا رہا ہے، بتا رہا ہے، سامنے رکھ رہا ہے کہ کس طرح سے یہ پروجیکٹن پر کام کرنا چاہیے اکنومی سے خروئی کے واسطے، تاکہ اسلامک
डेवलपमेंट बैंक जो है ज़ोलन वॉर्डन का फिनंशियर, और ये इस्लामिक डेवलप बैंक के ज़रिए जो लोग बातचीत की गई है उन लोगों के ज़रिए फिनंशियन यानी कि फिनंशियर की जाएगी, पैसा दी जाएगी। ये तमाम के तमाम प्रोजेक्टन जो तैयार हो रहा है, क्योंकि वो लोग भी चाहते हैं कि उन लोगों को भी हकीकत में दिखाई जाए कुछ हो जो उन लोगों के लिए अच्छा है और उन लोगों को काम लायक है, जो उन लोगों के लिए एक करंसी हो सकता है, ताकि ये लोग ये पैसा सूरीनाम को दे सकें। और द प्रोजेक्टन कहा जाता है, श्रीमान बिंदा ये बात बता रहा है कि पुराना प्रोजेक्टन जो पहले तैयार हो चुका था वही प्रोजेक्टन अब फिर निकाल कर ला से पुराना प्रोजेक्ट लोगों के सामने रख रहा है। और अकमोस फोर्सेस शाम बिंदा हेफ ओकन अंताल कांतिगन प्लाट्स अख्तर द प्रोजेक्टन, यानी कि ये अपना जो ख्यालात है इसके सिलसिले में पेश किया, शिकायत भी जो है पेश किया है। तो ये सबब है कि सरकार फिर अब इस पर ज़ोर तौर से फिर काम कर रहा है, यानी कि इन लोगों को ये नौबत हुआ है कि इस पर काम करना चाहिए। देथी फ्रास अस्फितर वेंस्टन लकिन वर्ष कई लग ओक एरतुख द्वंगन ओम आंत हीफन दत एर क्रितिस स्खैरपत और नई खतीफ ऑफ मैरकिंग जैन खमाक। तो ये सबब है कि ये लोग फिर इस पर काम कर रहा है, क्योंकि बहुत सी ऐसी समस्या पेश की गई है इसके सिलसिले में जिस पर लोग सहमत नहीं हैं, यानी कि एंस नहीं है, नई खतीफ कांते कनिंग यानी कि जो ठीक नहीं है ये प्रोजेक्टन के लिए तमाम बातें भैया बिंदा बहुत अच्छा, ऐसे ऐसे लोग भी होना चाहिए ना जो ये लोग सामने रख दें वही लेकर हम धौरे। आज ये सबब है कि ये हालात में हम लोग आकर गिर गए हैं। आगे चलकर आपको बताई जाती सिपाही की समस्या जो है, बहुत अफसोस की बात है भैया, सिपाही की समस्या खबर है कि इन आलस सभी चीज़ में इन लोगों की कमताई है, न तेल है न कपड़ा है न इन लोगों को कागज़ है, कुछ भी नहीं है। बहुत ज़बरदस्त इन लोगों का बदरई सुरंग बिन हजरत कॉर्फ्स 2015 से इन लोगों को मुसीबत हो रहा है अच्छी तरह से अपना काम करने के लिए, और भारी प्रॉब्लम इनको अब हो गया है कि और त्वेक दाखन जेतन द पुलिस वाहन जोंदर ब्रांस्टॉफ, तो मोटरगाड़ी सवारी ब्रांस्टॉफ तेल से चलता, ब्रांस्टॉफ नहीं तो कैसे चलेगा। ये लोग तो उसमें घुस कर क्या कहते हैं कौन स्टोन है, रोलिंग स्टोन ना रोलिंग स्टोन ना फ्लिंस्टोन की तरह अपना पांव मोटर गाड़ी के नीचे से बाहर निकाल कर, तो मोटर गाड़ी पांव से नहीं धकेल सकता ना, तेल होना चाहिए मोटर गाड़ी चलाने के लिए। तो भैया अब शायद ये लोग चाहते हैं, ये सरकार चाहते हैं कि तमाम के तमाम सिपाही फ्लिंस्टोन बन जाए, तो ये नहीं हो सकता है। तो मोटर गाड़ी चलाने के लिए भैया तेल नहीं है, ब्रांस्टॉफ नहीं है, मुसीबत होता है। जितने लोग आकर शिकायत पेश करते हैं तो सिपाही किस तरह से लोगों के बोले हम लोग नहीं आ पाएंगे आपके शिकायत पर गौर करने के लिए, ये तो लोगों से नहीं कहा जा सकता, लेकिन नहीं निकलते हैं, मोटर गाड़ी सवारी लेकर नहीं निकल पाते क्योंकि तेल नहीं है। और स्थितिवासी दिन ब दिन और ख़राब होते चले जा रहे, यानी कि समस्या दिन ब दिन और ख़राब होते चले जा रहे। दखबला सूरीनाम इसके सिलसिले में कोशिश किया है कैबिनेट जो है कॉर्पशेफ का इनसे ताल्लुक़ कायम करने के लिए, बातचीत करने के लिए, लेकिन ये आदमी न जाने कहाँ बांगी के नीचे घुस गया है कि विदेश कहीं भाग गया है। और आप सुनते हैं कि कितना मिनिस्टर और न सिर्फ मिनिस्टर, कितना असेंबली लीडर रखेरिंग कोअलिसी ओपोजिशन जितने सभी साथ मिलकर, आप तो सुने ना वो भैया जो सेफ एफ करता, ज़रा ये भी बता दें कि आपको बता दिए कितने निकल कर जाएंगे अब मौज मस्ती करने के लिए, डिक्लारेयर करने के लिए, वो भी बता दिए ना भैया। तो देखो पैसा कहाँ से आता है, ब्रांस्टॉफ किनने के लिए पैसा नहीं है, लेकिन बैतलान से राइसन करने के लिए तो इतना पैसा हो जाता है, कहाँ से निकलता कहाँ से आता है। इसलिए तो अब इस्लामिक बैंक से ये लोग तालीम कायम करना चाहते हैं, कुछ वहाँ से निकालो भैया ताकि और लोग विदेश जा सके ना डिक्लेयर करने के लिए। बहुत अफसोस की बात ये भी बताई जाती है जयमुतुंदस्तात अस वार सब्सिडियरन पुलिस शेफ जो होता है, ये लोग बहुत घबराहट में है, क्योंकि ये लोग ऐसा होता है कि इन लोगों को चाहिए अब सरकार को पैसा देने के लिए सब्सिडियर करने के लिए, जहां पर सरकार को चाहिए इन लोगों को सब्सिडी देने के लिए ना, तो अब ये लोग सरकार को दे रहे। देखो कितना उल्टा समस्या हो गया है भैया। तो अब ये होता है कि ये लोग जब अपना पैसा लगा देते हैं तो दो महीना तीन महीना हो जाता है, कितने जो कमांडेंट होते हैं ना, कितनी कमांडेंट होते हैं जहाँ पर जो रिसोर्ट का अपना पैसा जेब से निकाल कर लगा देते हैं, अपनी परिवार के जो पैसा लगाना चाहिए तो ये लोग सरकार के लिए लगा देते हैं, ये लोग मुसीबत में पड़ जाते हैं, परिवार भी मुसीबत में हो जाता है, लेकिन इन लोगों के पैसा जब मिलना चाहिए तो महीनन दिन दो महीना तीन महीना और ज़्यादा हो जाता है। तो न्यू वार्डन बेंजीन ऑटो बंधन, ये सभी बेंजीन मोटरगाड़ी की टायर सभी न
सभी अब लहज पे रखा गया है कि इसका कमताई है, अब बांती निकाल कर सिर्फ फैलक बसाए तीन लोगों को चाहिए मोटर गाड़ी चलाने के लिए। दैट प्रॉब्लम ब्लैक लंदलक हम प्रॉब्लम तो जैन मैं दे से देंगे दालन वे न्यू दाखलक। अब समझ गए ना कि हम लोग अब नीचे जा रहे हैं और डाकू लुटेरा के ये सबब है कि अभी देखो एक क्या कहते हैं एक बेंजीन एक्सप्लोटेंट जो बेंजीन पंप चलाता है उनको भी लूटा है। अब वो जानते हैं कि सिपाही नहीं निकलता, कोई सिपाही नहीं आएंगे, अब दो दो तीन तीन मोटर गाड़ी लेकर ये लोग लोगों को लूटते रहते हैं। तो ये भैया को लूटा ना जाने 200,000 की 200 कितना पैसा या 200,000 एसआरडी डाकू लुटेरा ने इस आदमी को लूटा है। और ये सबब है कि ये डाकू लुटेरा जिन लोगों के पास अपना खुद की मिनिस्टेरी होता है अपनी मिनिस्टेरी से अपना बलैत इस्तेमाल करते हैं, उन लोगों को मालूम हो गया है कि अब हम लोगों को मौका है कि अपना बलैत फूर करने के लिए अच्छी तरह से, तो ये डाकू लुटेरा अपना बलैत फूर करते हैं, लोगों को लूटते हैं जहाँ तक हो सकते हैं, लोगों को इस तरह से ये गरीबी की हालत में गरीबताई में और गरीब बनाते चले जा रहे हैं, मुश्किल में और ज़्यादा मुश्किल में डाल रहे हैं। लेकिन कोई मर्द नहीं, कोई माँ का लाल नहीं है और कोई माँ की बेटी भी नहीं है जो इन लोगों को रोक सकता है। बहुत अफसोस की बात है। आगे चलकर आपको बताई जाती है दोस्तों फरकेर बारो मीदर खस्तीख नार सासम फेरतख एक 15 साल की विषय रामानंद ये बुध की शाम की वक्त में सुबह की वक्त में करीबन 6 बजे अकादमी सीकर हॉयस में दम तोड़ दिया है। बहुत अफसोस की बात इतना नौजवानी में इतना नौजवान बच्चा नौजवानी में ये बच्चा दम तोड़ दिया है क्योंकि मंगर को ये सामन में जैन ब्यूरियन ओफर खानी सुस्पात यानी खानी सुस्पात में अपना पड़ोसी का बेटा अपना ब्यूरियन के साथ ये कहीं पर जा रहा था और कुछ सबब हुआ कि इनका राख्त दवाखन फंदवैख यानी कि मोटर गाड़ी सड़क से उतर गया है और ये जाकर एक मस्त ईबीएस का मस्त में धक्का मारा इस तरह से कि ये लोग बहुत ज़्यादा घायल हुई और ये बेचारा दम तोड़ दिया है। तो 46 लोग हो गया है जो यातायात ट्रैफिक में जिन लोगों को ध्यान हुई है यानी कि जिन लोगों की मृत्यु हुई वफात पाए हैं। आगे चलकर आपको बताई जाती है अखबार के जरिए मैं देख रहा हूँ वाटर ओवर लास्ट यह समस्या तो एक परंपरा हमारे देश के लिए हो गया है। जब भी ज़्यादा तौर पर बारिश होता है कस के बारिश जब होता है तो आप ये उम्मीद कर सकते हैं कि ज़्यादा तौर पर बहुत सी ऐसी जगह पानी के नीचे हो जाएगा। जितना ज़ोरों से घाम निकलता है गर्मी होता है उतना ज़ोरों से बारिश भी होता है। तो बारिश ज़ोरों से जब होता है तो हमारे देश के सड़कें अब देखो तस्वीर के तरफ तो आप देखेंगे कि एक आदमी ब्रोंफिट भी चला रहा है मोटर गाड़ी की बगल में उनका ब्रोंफिट मोटर वगैरह सभी पानी के नीचे डूब गया है न जाने कैसा मोटर स्टिक नहीं हुआ है और ये हालात फिर दिखाई में आए हैं दोस्तों। न जाने कब हमारे देश की ये समस्या ये हालात जो है ये बदला जाएगा और अच्छी तरह से हम लोग इस देश में और झूरा झूर यानी कि झूर झूर साफ तौर पर हम लोग अपना कारोबार कर सकेंगे। और दोस्तों ये तमाम खबरें मैंने कोशिश किया है जो आज के लिए अहमियत रखता है आपके सामने रखने के लिए, जो आपके लिए भी अहम है आप ले लेना, जो नहीं है तो प्रोल बाग में डाल देना। आप हर एक को राज को भी हम शुक्रिया अदा करते हैं। खुदा हाफिज़ नमस्कार अस्सलामुअलैकुम खुदा मेदा।